नमस्कार दोस्तों, चलिए आप जानते हैं बार बार छींक आने की समस्या के घरेलू उपाय के बारे में। क्या आपको बार बार छींक आती है? छींक आती है तो जानिए इसके वजह और घरेलू उपाय। छींक आना एक सामान्य बात नहीं है, लेकिन अगर आपको बार बार छींक आ रही है तो यह लगातार आ रही है तो यह मौसम का असर या कोई समस्या हो सकती है। यहाँ हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे उपाय जो आपको इस समस्या से मुक्ति दिलाने में मददगार है। छींक आना शरीर की एक समान प्रक्रिया का हिस्सा है, लेकिन बार बार और लगातार आए तो यह कोई समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा कई बार छींक आने के कारण किसी विशेष चीज से एलर्जी भी हो सकती है, जैसे धूल, तेज रोशनी, तेज महक, चटपटा खाना, सामान आदि, सर्दी। जानिए कुछ ऐसे उपाय के बारे में जो छींक रोकने में मददगार हो सकते हैं। शहद का सेवन करें। शहद में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन ए, बी, सी, मैग्नीशियम, फास्फोरस से युक्त एक बेहतरीन औषधि है जो छींक की समस्या को कम करने में मदद करती है। नाक में सांस लेने का रास्ता साफ हो जाता है। आपको बस एक बर्तन में पानी को गर्म करना है और आपने सिर को किसी तौलिए से ढककर इसमें से भाप लेनी है। इससे आपको आराम मिलेगा। विटामिन सी युक्त चीजें। इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए विटामिन सी बहुत जरूरी होता है। ऐसे में एक छींक की समस्या से बचाव में भी कारगर है। विटामिन सी के लिए आप संतरा, मौसमी और नींबू, आंवला आदि खट्टी चीजों का सेवन करें। हल्दी वाला दूध। हल्दी को एंटी एलर्जिक माना जाता है। आप रोजाना गर्म दूध हल्दी में डाल कर दिए, इससे लगातार छींक आने की समस्या खत्म हो सकती है। काली इलायची। काली इलायची को दिन में 2 से 3 बार चबाकर खाने से छींक व एलर्जी में काफी आराम मिलता है। इसके बचाव के बारे में तरीके भी जानते हैं। ढेर सारा पानी पिए। सर्दी में गुनगुना पानी पिए। एक बार में एक साथ ढेर सारा खाना ना खाएं, बल्कि थोड़ी थोड़ी मात्रा में आहार लें। मसालेदार भोजन से परहेज करें। शराब का सेवन ना करें। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना